अगर आप लाइव जा रहे हैं कंप्यूटर पे तो आप वहाँ पर भी जो है वॉइस मीटर बनाना एक सॉफ्टवेयर है, वो आप यूज़ कर सकते हो जो लाइव के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है अगर आप लाइव जा रहे हो तो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ जुरैज और आज की इस वीडियो में मैं आपके उस कमेंट का जवाब देने लगा हूँ जो आप सबसे ज़्यादा पूछते हो मुझसे। अक्सर कमेंट्स आते हैं कि भाई हमारे पास वही सेटअप है जो आपके पास है, लेकिन जब हम रिकॉर्डिंग करते हैं या जब हम लाइव जाते हैं तो हमारे उसमें बज़ की आवाज़ क्यों आती है, क्यों नॉइज़ आता है, पीछे हिस की नॉइज़ होती है और हर किस्म की नॉइज़ होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपको समझाऊँगा कि ये नॉइज़ क्यों आता है, ये कैसे होता है आपके साथ और इससे कैसे बचा जाए, इसको कैसे ठीक किया जाए। लेकिन इससे पहले कि मैं आपकी हेल्प करूँ, आपकी नॉइज़ रिमूव करने में, आप मेरी हेल्प करें और जाके वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों, जो नॉइज़ आप एक्सपीरियंस कर रहे हो अपनी रिकॉर्डिंग में, उसकी बहुत सारी वजह हो सकती है और इस वीडियो में मैं आपको मुख्तलिफ वजह बताऊँगा कि हो सकता है आपकी इस वजह से हो सकता है आपकी दूसरी वजह से हो। तो ये वीडियो को एंड तक देखें कि आपकी कौन-कौन सी मिस्टेक है जो आपको ये नॉइज़ देती हैं। तो सबसे पहली चीज़, अगर आप अपने माइक को डायरेक्टली अपने मोबाइल या अपने पीसी के साथ कनेक्ट कर रहे हो तो 80% चांस है कि आपके माइक में नॉइज़ आएगा। क्योंकि आपका जो कंप्यूटर या माइक का जो इनपुट डायरेक्टली आप यूज़ करते हो तो वो उसके लिए डिज़ाइन ही नहीं है। हाई क्वालिटी माइक के लिए वो डिज़ाइन ही नहीं हुआ। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सिंपली एक ऑडियो इंटरफेस चाहिए होगा या एक साउंड कार्ड चाहिए होगा जो आपके माइक्रोफ़ोन और आपके कंप्यूटर के बीच का काम करे, ठीक है? माइक उससे कनेक्ट करो और फिर उससे जाके आपके कंप्यूटर में रिकॉर्डिंग हो। लेकिन अगर आपके पास ये नहीं भी है तो इसके एंड पे मैं आपको एक और सॉल्यूशन भी बताऊँगा कि किस तरीके से आप उसको नॉइज़ को रिमूव कर सकते हो अगर आप डायरेक्टली भी कनेक्ट करते हो। और अब साउंड कार्ड की तरफ आते हैं, क्योंकि कमेंट में बहुत सारे लोग लिखते हैं कि हम जो है V8 साउंड कार्ड के थ्रू रिकॉर्डिंग कर रहे हैं लेकिन फिर भी नॉइज़ आ रहा है। क्योंकि V8 साउंड कार्ड आपका एक प्रोफेशनल टूल उस तरीके से नहीं है, मतलब वो आपके जो है प्रीएम्प्स को उस तरीके से कंट्रोल नहीं करता। तो उसमें आपका नॉइज़ आना ही आना है अगर आप उसकी सही सेटिंग नहीं करोगे, ठीक है? आप उसमें जो है आपने क्या करना है कि आपने अपने गेन को कंट्रोल में रखना है, गेन को थोड़ा कम रखना है, यानी माइक के जो लेवल है उसको कम रखना है कि आपका जो है एक्स्ट्रा नॉइज़ रिकॉर्ड ना हो। और साथ ही साथ में आप अपने माइक को थोड़ा दूर रखो कि आपकी जो गेन है वो और बूस्ट ना हो, ठीक है? अपने साउंड कार्ड के लिए जो है आपने बिल्कुल सब कुछ बिल्कुल घुमा नहीं देना कि आप गेन भी आपने सब कुछ ऊँचा किया हुआ है, आपने जो है एको को भी ऊँचा किया हुआ है और फिर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि नॉइज़ भी नहीं आएगा, क्योंकि वो एक चीप चीज़ है, ठीक है? कि लो बजट के ऑप्शन है, तो लो बजट के ऑप्शन में फिर आपको चीज़ें भी लिमिटेड होती हैं और आपका नॉइज़ आएगा अगर आप उसकी सेटिंग फुल कर दोगे। अब जब ये चीज़ें आपने कर ली तो फाइनली मैं आपको बताऊँगा कि अभी इस नॉइज़ को आप रिमूव कैसे करोगे, क्योंकि ये सब कुछ आप कर भी लो फिर भी नॉइज़ आना ही आना है, क्योंकि आपने उसके साथ कोई कुछ किया नहीं है, उसमें कोई ऐसे फ़िल्टरिंग आपने नहीं लगाया, तो आपको उस नॉइज़ को कैसे रिमूव करना है। लेकिन थोड़ी एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको बता दूँ कि आपको वायरिंग का ख़्याल रखना होगा, ठीक है? अभी जैसे ये माइक आपको नज़र आ रहा है, ये कनेक्टेड है, ये जो है तार जा रही है इसकी, जैसा कि आपको यहाँ पर नज़र आ रही है। ये तार अगर मैं ऐसी जगह पे रखूँगा जहाँ पर ट्रांसफ़ार्मर है, ट्रांसफ़ार्मर अक्सर मतलब चार्जर्स वग़ैरह हो गए या पंखा हो गया या कोई ऐसी चीज़ हो गई जो इलेक्ट्रॉनिक वग़ैरह की चीज़ें हो गई, उसके पास से मेरी तार गुज़र रही है, तो उससे जो है थोड़ा इंटरफेरेंस आएगी, थोड़ा नॉइज़ आएगा आपकी वायर में, क्योंकि अगर आपकी वायर भी जो है थोड़ी लो बजट की वायर है, तो उसमें इंटरफेरेंस आएगी और वो नॉइज़ जो है वो उसमें रिकॉर्ड होगा। वो ऐसा नॉइज़ नहीं होगा जो आपको सुनाई देगा, लेकिन इलेक्ट्रिकल नॉइज़ होगा जो आपके ऑडियो में आपकी जो तार में वॉइस जा रही है, सिग्नल जा रहा है, उसमें ऐड होके रिकॉर्ड होगा। तो अपने आस-पास देखो कि आपके पास कौन-सी ऐसी चीज़ पड़ी है जो आपको इलेक्ट्रिकल नॉइज़ आपके माइक के सिग्नल में नॉइज़ डालेगी, तो उसको थोड़ा दूर रखो। और फाइनली इस सब नॉइज़ को रिमूव करने के लिए मैं कमेंट्स में भी आपको बताता हूँ कि आप ऑडेसिटी यूज़ कर सकते हो, आप नॉइज़ रिमूविंग लाज़मी आप यूज़ करो। अगर आप डायरेक्ट रिकॉर्डिंग करोगे या लाइव जाओगे, तो आप कोई ना कोई सॉफ्टवेयर बीच में यूज़ करो कि आपका जो है नॉइज़ रिमूव हो, ठीक है? सॉफ्टवेयर में ऑडेसिटी यूज़ करने का बताता हूँ क्योंकि वो फ्री है और आप आसानी से यूज़ कर सकते हो और उसके बारे में मैंने काफ़ी सारी वीडियोज़ बनाई भी है। मेरे चैनल पे जाएँ, वहाँ पर आप ऑडेसिटी सर्च करें और आप वहाँ पर देखें कि मैं किस तरीके से ऑडेसिटी में नॉइज़ रिमूविंग का बताता हूँ। अगर आप लाइव जा रहे हैं कंप्यूटर पे तो आप वहाँ पर भी जो है वॉइस मीटर बनाना एक सॉफ्टवेयर है, वो आप यूज़ कर सकते हो जो लाइव के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आप लाइव जा रहे हो तो उसके ज़रिए आप अपना माइक कनेक्ट कर सकते हो, अपना ऑडियो इंटरफेस या जो भी उसके साथ कनेक्ट करोगे और उसके अंदर आप जो है एको भी डाल सकते हो और हर किस्म के इफ़ेक्ट्स भी डाल सकते हो और नॉइज़ भी रिमूव कर सकते हो। तो लाइव जाने के लिए वॉइस मीटर बनाना आप यूज़ कर सकते हो और अगर आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो, रिकॉर्डिंग को अच्छे तरीके से एडिट करना चाहते हो, तो आप यूज़ कर सकते हो ऑडेसिटी और उसके बारे में ट्यूटोरियल्स मैंने काफ़ी सारे बनाए हैं, बहुत सारी वीडियोज़ बनाई हैं जो आप जाके देख सकते हो और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके अपनी नॉइज़ रिमूव कर सकते हो। तो फाइनली दोस्तों, अगर आपको अपना नॉइज़ रिमूव करना है तो आपको जो है जो मैंने सारे स्टेप्स बताए हैं, जैसे अगर आप अपने माइक को डायरेक्टली अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर रहे हो तो ऑफ कोर्स उसमें नॉइज़ की चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि कोई फ़िल्टरिंग कोई कुछ नहीं है, ठीक है? उसमें कोई कंट्रोल नहीं है, तो आपकी नॉइज़ आएगा। और अगर आपने कोई चीप या लो बजट का जो है ऑडियो इंटरफेस लिया है, साउंड कार्ड लिया है, तो उसके थ्रू भी नॉइज़ आएगा। फिर आपका एनवायरनमेंट कैसा है, आपके पास ट्रांसफार्मर, पंखे
या कोई ऐसी चीज़ तो नहीं लगी जो आपके ऑडियो में इलेक्ट्रिकल इंटरफेरेंस डाल रही है। तो ये चीज़ें जो है आपको गौर से देखनी होगी और इसको छोटी-छोटी चीज़ों का अगर ख़्याल रखोगे तो आपकी वॉइस बहुत ही क्लीन होगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें और फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।